पिग्गू, पिग्गू बेटा, पिग्गू बेटा, अरे ये आज पिग्गू कहाँ चला गया? मम्मा इधर देखो, मैं यहाँ पर हूँ। पिग्गू तुम इस जूते में क्या कर रहे हो? मम्मा मुझे गोदी ले लो। मुझसे दूर रहो, तुम में बहुत ही बदबू आ रही है। तुम जूतों में क्यों घुसे? जाओ जाकर नहा लो। मम्मा तुम कहती थी ना मेरे पैरों में ठंड लगती है, तो मैं इन जूतों में घुसकर इन्हें गर्म कर रहा था ताकि तुम्हारे पैरों को ठंड नहीं लगे। अब इन जूतों को पहनकर बताओ, क्या ये अभी भी ठंडे हैं? और बात है नहाने की, तो मैं अभी जाकर नहा लेता हूँ। अरे मेरा पिग्गू तो बहुत ही समझदार है। दोस्तों पिग्गू के लिए लाइक करके कमेंट में अपना नाम लिख दो।